एक बार फिर आए हैं हम उसी गुफा की खोज में। उसके बगल में लगभग 100 मीटर की दूरी पे दूसरी गुफा है, जिसको हम दिखाएंगे। ये गुफा है और इसको आज दिखाएंगे कि इसके अंदर जाके आगे क्या है। नमस्कार दोस्तों, मैं देवेंद्र कंडवाल यूट्यूब चैनल फौजी देवेंद्र में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। आपको हमने इस जगह का परिचय करा ही दिया था। जनपद चमोली के कर्णप्रयाग और शिमली के बीच मध्यस्थ में ये जगह है। यहाँ पे पाडली ग्राम नज़दीक है। इसका पता इसलिए चला कि यहाँ पे आप लोगों को अवगत करा देता हूँ, मेरा ससुराल भी है। इसलिए जो है हम ससुराल से आके जो है इस गुफा का अवलोकन करवा रहे हैं आपको। ये वही पिंडर नदी है और ये ठीक उसके ऊपर हमारा जो है ये मार्ग है हमारे क्षेत्र का, जहाँ पे अभी गाड़ी चल रही है। जो लोग देख रहे होंगे, जैसे बाहर के उत्तर प्रदेश, पंजाब, महाराष्ट्र, हरियाणा, पश्चिमी बंगाल के, तो वो कहते हैं इतनी चट्टान पे कैसे ले जाते हैं। तो मित्रों, इस चट्टान की जो है बाद में हम अगली वीडियो बनाएंगे कि आज हम रहस्यमयी गुफा भाग नंबर 2 पे चलते हैं। आइए, टीम वही पूरी यही है जिनका परिचय हमने पिछली वीडियो में करवाया था। आइए, एक डंडा भी रख देते हैं, बाई चांस कोई जो है हम पे आत्मघाती हमला न कर पाए। तो आइए ले चलते हैं। और पहले वाहन को आने में अभी विलम्ब है, आ जाइए, है ना। तो मित्रों, एक बार चलते हैं फिर। जय बद्री विशाल। यहाँ पे पिछली वीडियो में मित्रों, पिछली गुफा में जो है पानी नहीं था, लेकिन यहाँ पे पानी का जो है काफ़ी वो है। उतना बड़ा तो नहीं है, बस थोड़ा थोड़ा तालाब है, लेकिन यहाँ पे पानी भी टपक रहा है। आइए, अपनी टीम इंडिया फिर आ गई है और यहाँ भी दिखाते हैं आपको पानी का। यहाँ कोई जंगली जानवर होगा या नहीं, आगे देखते हैं। यहाँ पे वैसे बिल्कुल साफ सुथरा स्वच्छ है ये। यहाँ पे किसी ने जो है कोई कूड़ा करकट नहीं फेंका है। और देखते हैं, ये थोड़ा हल्की कच्ची है। तो आ जाइए, अपनी टीम जो है आराम से आइए। और मित्रों, यहाँ से पानी भी निकल रहा है। ये शायद धरातल से ये पानी निकल रहा है और अपनी टीम भी आ रही है। आ जाइए। यहाँ पे कोई रहता भी नहीं है, क्योंकि पिछले वाली गुफा में तो जो है जो मानसिक रूप से ग्रसित लोग थे वो रहते थे, लेकिन यहाँ पे शायद कोई आया नहीं। जब बनी होगी तो उसके बाद कोई आया नहीं है। और ये हल्की मित्रों, ये हल्का इसमें चढ़ाई है। और यहाँ पे ये देखते हैं, ये गोबर किस चीज का है। छायाकार महोदय, जब और उजाला करिए, आवाज भी आ रहा है आगे, जब और टॉर्च जलवाइए। ये गोबर किस चीज का है? किसी जानवर का, गाय का? इसका अवलोकन हम भार में जो है इसकी जांच करेंगे, किसका गोबर है, किसी जंगली जानवर का है या घरेलू पालतू जानवर का है। आइए, आपको फिर अंदर ले चलते हैं हम। और ये गुफा, ये उतनी मजबूत गुफा है, इसका जो है ये इतनी मजबूत बनी है जितनी की बगल वाली थी, तो पहले भाग नंबर 1 वाली थी। ये इतनी मजबूत नहीं है। आइए, यहाँ भी गोबर पड़ा हुआ है। मित्रों, अंदर आवाज आ रही है, पानी की आवाज आ रही है। आइए देखते हैं कहां तक ये गुफा है। और पानी यहाँ पूर्ण रूप से आ रहा है। हो सकता है यहाँ जंगली जानवर ना हो, बोतलें तो फेंकी हुई है यहाँ, है ना। और ये गोबर यहाँ तक पड़ा हुआ है। किसका गोबर होगा ये? कोई, ये फिर वही गोबर है। तो यहाँ मित्रों आगे जंगली जानवरों का अंदेश था, क्या बता सकते, सुअर, क्योंकि सुअर लोग जो रहते हैं, पर्यावरण के जो मित्र हैं, वो जो है पानी में ज्यादा रहते हैं। तो देखिए ध्यान से, अपनी टीम ध्यान से, यह है पानी का यहाँ पे ऊपर। छायाकार महोदय, ये दिखाइए थोड़ा चट्टान दर्शकों को, लेकिन कुछ सारे ऊपर मत देखिए। सारे जो हमारी टीम के सदस्य हैं, एक
ऊपर देखेंगे तो ऊपर देखें तो बारी बारी है, क्योंकि ऊपर देखते हुए किसी जंगली जानवर ने जो है हम पे हमला बोल दिया तो वो मुश्किलें हो जाएगी। अब देखें मित्रों, यहाँ से ये तो सीधी है, छायाकार महोदय शुरुआती दौर से दिखाई, वो पीछे है ना। ये पिछली गुफा से थोड़ा सी अलग सी है, वो बिल्कुल सीधी हल्का तिरछी थी, लेकिन ये यहाँ से बिल्कुल इसमें मोड़ है। इस मोड़ पे देखते हैं आपको, ये पानी जो है यहाँ पानी टपक रहा है, ये ऊपर से पानी ऊपरी क्षेत्रों से आ रहा है रिसके, और ये बिल्कुल पानी इतने ठंड के मौसम में पानी बिल्कुल सामान्य है, कोई ज़्यादा ठंडा नहीं है। तो आइए आगे दिखाते हैं आपको ये कितनी दूर, और ये देखिए मुझे लग रहा है इन दोनों उनका ये मिलाप होना था। यहाँ पे आगे पाइप भी रखा हुआ किसी ने, है ना। अब ये पता नहीं ये पाइप किसने रखा है, कोई तो आए थे शायद। ये देखिए मित्रों, यहाँ पे जंगली जानवर के आराम करने की जगह बनी हुई है, क्योंकि यहाँ पे मिट्टी जो है प्लेन थोड़ा सी वो हो रखी है, और यहाँ पे ये चट्टान से ये थोड़ा आटा जैसे टपक रहा है, ठीक है ना। ये तो इससे लग रहा है, पाइप रखने से लग रहा है यहाँ कोई आया है। और यहाँ पे पंजे छाप भी किसी के पाँव पे नहीं है, किसी के पाँव पे तो दिख नहीं रहे अभी तरोताजे। और ये बिल्कुल ऊपर मित्रों, ये बिल्कुल ऊपर, और यहाँ पे ये गोबर जैसा खूब करा हुआ है, लेकिन आगे और टेढ़ी मेढ़ी है यहाँ पे। और यहाँ पे फिर वही ऑक्सीजन की कमी शुरू हो गई है ना। यहाँ पे पानी रिस रहा है। तो मित्रों जोखिम भरा तो है वैसे, लेकिन फिर भी हमने कहा है कि जोखिम जिंदगी जोखिम है। और यहाँ पे ये गुफा छोटी बाहर से जो है बहुत बड़ी थी, लेकिन अंदर यहाँ छोटी यहाँ तक कूड़ा करकट जूते चप्पल रखे हुए किसी ने, है ना। और आगे देखते हैं कि कितनी आगे है वो अभी। और चलो चलिए छायाकार महोदय चाहिए। और टीम अपनी जो है पूरी, टॉर्च की भी मेरे को लग रहा बैटरी जो है ख़त्म होने वाली है, या यहाँ पे अंधेरा ज़्यादा है। तो मित्रों जंगली जानवर का होने का अंदेशा तो अभी तक आगे नहीं है। यहाँ गोबर तो किया हुआ है ना। और यहाँ पानी कम है, यहाँ पानी का रिसाव कम हो रहा है। और देखिए एक बार टॉर्च बंद करिए मित्रों, एक बार सारे उजाले बंद कर दिए, बिल्कुल अंधेरा छा रखा है। यहाँ पे किसी चीज की आवाज नहीं सुनाई दे रही। टॉर्च छायाकार महोदय टॉर्च थोड़ा बंद कर दीजिएगा। तो ये देखिए जहाँ से हमने जो है आना शुरू किया, लेकिन वहाँ का भी जो है अभी तक कुछ नहीं दिख रहा है। ये देखिए ये यहाँ से बिल्कुल दाहिनी तरफ का मोड़ है। आइए छायाकार महोदय आगे की तरफ, और थोड़ा इसका भी लाइट जो है टॉर्च का लाइट धीमा हो गया है, और दिखाते हैं कहाँ तक ये पहुँचने वाले हैं हम। और आगे जंगली जानवरों का अंदेशा नहीं है, आगे दिखाते हैं। आइए आते रहिएगा। और लगभग ये भी 150 मीटर हम आगे आ गए हैं। और अभी मित्रों ये है इसका अंतिम छोर। जय बद्री विशाल यहाँ तक पहुँच गए हैं। इसका मतलब यहाँ कोई आया था, और हमारे कान से अभी हवा आई है। चमगादड़ उड़ा। मैं वही कह रहा हूँ, किसी ने थप्पड़ जैसी मारी थी। तो मित्रों जिसने भी ये गुफा बनाई उनके लिए हार्दिक धन्यवाद, क्योंकि इतना देखिए हम लोग कहते हैं मजदूरों का सम्मान करना चाहिए, जिन्होंने अपने जान को, हमको आने ही में डर लग रहा है, लेकिन उन्होंने तो ये बनाया है आज से करीबन 40 साल पहले। तो एक बार आपका हार्दिक धन्यवाद दर्शकों का और हमारी टीम का। फिर एक बार जो है टीम का जो है अवलोकन करा दीजिए, टीम का जो है हम परिचय करा देते हैं। आइए आप, फिर वही पुरानी वाली टीम है। आज इसमें से एक मित्र नहीं आए हैं। आप फिर अपना जो है नाम बता दीजिएगा। प्रिंस बिस्ट। ये भी जुझारू हैं, इन कामों के लिए जुझारू माने जाते हैं। और अनिल बिंगवाल जी हैं, ये हैं जो है आपके सुनील बिस्ट। ये फिर उसमें से एक नहीं आए, आज उनका थोड़ा सी स्वास्थ्य में कुछ गिरावट आ गई थी, तो इसलिए आ नहीं पाए, या वो भी काफ़ी जुझारू हैं। और अभी हम हमारी टीम को मेरी तरफ से धन्यवाद। और मित्रों इसी प्रकार के आपको जो है
अन्य वीडियो दिखाते रहेंगे। हमारी टॉर्च भी जो है बिल्कुल, ये देखिए, बिल्कुल टॉर्च की लाइट गुम हो गई है। और इसी शब्दों के साथ अपनी वाणी को विराम देता हूं। मित्रों, वीडियो को देखते रहिए, लाइक शेयर और कमेंट्स करने की कृपा कीजिए। कमेंट्स में ये बताओ कि किस तरह की आप वीडियो देखना पसंद करते हैं, और आगे उस प्रकार की वीडियो दिखाएंगे। यहाँ से मंदिरों के जो है आपको दर्शन कराएंगे, इसी प्रकार की अन्य गुफाओं के दर्शन कराएंगे, आप दिखाएंगे, अवलोकन कराएंगे कि कहाँ गुफा में। अभी जो यहाँ के स्थानीय लोग हैं, जैसे 2 लड़के हैं, या और भी हमारे साथ कल की टीम में आए थे, छायाकार मयंक बिष्ट और अन्य लोग, तो उनको आज तक पता चल गया कि अब किसी के पास बोल सकते हैं कि ये टनल इतनी लंबी है, ये गुफा, यहाँ कुछ नहीं रहता है। अभी तक लोग बोलते जंगल का भालू शेर, हम भी सोचते थे, लेकिन जब आ गए हैं तो कुछ नहीं है। ठीक है ना। तो मित्रों, इसी शब्दों के साथ एक बार फिर आप अपनी वाणी को विराम देता हूं। जय बद्री विशाल। वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट्स करने की कृपा कीजिएगा। जय श्री राम।